वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और मेरे इस चैनल में आपका स्वागत है। आज बात करूंगी कुछ घरेलू उपाय, जैसे कि कफ हमें हो जाता है और हम क्या करते हैं कि कफ अगर हमें हो जाता है तो हम ध्यान नहीं देते। अगर आपको कफ हो गया है, जैसे कि बलगम, उसे बलगम कहते हैं। अगर आपको कफ जम गया है, कफ अगर आप नहीं उसे ठीक कर पा रहे हैं, तो मैं आपको कुछ उसके घरेलू उपाय बताती हूँ, जिससे कि आपका कफ जो हो गया है वो ठीक हो जाएगा। और आप इसे अपनाएंगे तो स्वस्थ भी रहेंगे। और एक बहुत ही नेचुरल तरीका है ये, आप इसे अपना सकते हैं और घर में ही आपके अवेलेबल होगा ये। तो मैं आपको पहली बात ये बता दूं कि अगर आपको कफ जैसी समस्या हो गई है, अगर आप इसका ठीक नहीं करवा सकते, तो आपकी इससे क्या क्या बीमारी बढ़ सकती है, जैसे कि खांसी, जुकाम। ये तो आम बात है, जुकाम तो पहली बात होता ही है। जुकाम के कारण हमें कफ जैसी समस्या हो जाती है। तो जुकाम, सर्दी, खांसी और साथ ही साथ टीबी जैसी बीमारी हो सकती है आपको। तो अगर आप चाहते हैं इन सारी बीमारियों से बचना, तो मैं आपको बता दूं कि आपको क्या करना है। अगर आपको कफ जम गया है, आपको बार बार खांसी आ रही है, तो आपको कुछ घरेलू उपाय बताती हूँ, जैसे कि लहसुन। लहसुन का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि लहसुन का प्रयोग आपको कैसे, किस तरीके से करना है। आपको क्या करना है कि अगर आप लहसुन कच्चा खाते हैं तो ऐसे मत खाइए। खाली पेट आपको लहसुन नहीं खाना चाहिए, क्योंकि लहसुन ज़्यादा गर्म होने के कारण जो हमारे गले में जो नली होती है, जो गले में हमारी जो नली डली होती है, उसमें लहसुन ज़्यादा जाके छाला कर सकता है। इसलिए आप क्योंकि हमारे जठराग्नि वैसे पहले से ही ज़्यादा गर्म होती है, और उसमें गर्म चीज़ें डालने से और भी ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप लहसुन का प्रयोग करते हैं, तो लहसुन हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद भी होता है। जैसे कि आप लहसुन से कई सारी बीमारियां दूर कर सकते हैं, और साथ ही आपका जो कफ जमा हुआ है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद लहसुन होता है। तो लहसुन का प्रयोग आप कैसे करेंगे? लहसुन का प्रयोग आप खाने में करिए। आप अगर लहसुन खाते भी हैं तो आप किस तरीके से खाइएगा? अगर आप सब्जी खा रहे हैं तो आप उसमें कच्चा बारीक काट के उसमें डाल के खा सकते हैं। कच्चा ही खाना है लहसुन, मैं आपको कच्चा ही खाने के लिए बोल रही हूँ, लेकिन आपको उसमें डाल के आप खा सकते हैं। और साथ में मैं आपको बता दूं कि आपको, और दूसरा उपाय ये है कि आप अदरक का प्रयोग करें। मैं आपको अदरक का एक बहुत ही ईजिली सिंपल सा नुस्खा बता देती हूँ, जिससे कि आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। पहली बात यह है कि अदरक का आप 5 से 7 ग्राम अदरक का पानी में चुरा के आप उसे रख लीजिए। और पानी में चुरा के आपको उसको रखना है, और उसमें थोड़ा सा आपको शहद, और साथ ही में आपको उसको नींबू पानी मिलाना है। तो जैसे नींबू पानी की आप सोच रहे होंगे कि नींबू क्यों मिलाना चाहिए, इसमें लेमन का क्यों प्रयोग करना चाहिए? तो मैं आपको बता दूं कि लेमन, जैसे कि हम दूध पकाते हैं, दूध को हम जैसे गर्म करते हैं और उसमें कोई विटामिन ई, जैसे कि विटामिन सी वाली चीज़ें डाल देते हैं, तो वो फट जाता है। जैसे कि लेमन को आप जैसे गर्म दूध में डालोगे तो वो फट जाएगा, पानी अलग हो जाएगा, वो अलग हो जाएगा। तो आप उसके पानी को भी पी सकते हैं ठीक करने के लिए। तो विटामिन सी, जैसे कि लेमन को मिलाना है, और शहद को, इन तीनों चीज़ों को एक एक चम्मच मिला सकते हैं, मिला लेना है और उसका प्रयोग करना है। उससे ये समस्या आपकी दूर हो जाएगी। और मैं आपको बता दूं कि आंवला आंवला में विटामिन सी होता है, वो भी हमारी कफ जैसी समस्याओं को दूर करता है। तो आप आंवला का भी सेवन कर सकते हैं। हाँ, तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करना, और चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना ना भूलिएगा। और हाँ, और कमेंट करके मुझसे भी जो कहना चाहते हैं, जो आप मुझे बताना चाहते हैं, वो कह सकते हैं। और हाँ, और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।